मिलिए दुनिया के सबसे उम्रदराज कुत्ते से। गाइस आपको बता दें इस कुत्ते का नाम है ग्नो और आपको बता दें यह अमेरिका के कैलिफोर्निया का कुत्ता है। और गाइस आपको बता दें यह दुनिया का सबसे उम्रदराज कुत्ता है। आपको बता दें यह कुत्ता पूरे 21 साल का हो चुका है। गाइस आपको बता दें कि इसका जन्म 2000 में माना जाता है। यह दुनिया में सबसे ज्यादा जीने वाला कुत्ता है। आपको बता दें नॉर्मल से कुत्तों की उम्र होती है करीब 10 से 12 साल, लेकिन इस कुत्ते की उम्र अभी 21 साल पूरे हो चुके हैं। तो गाइस क्या आप भी कुत्ते को पालते हैं? हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं और ऐसी और फैक्ट देखने के लिए आप यूट्यूब पर हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लो यार।